देखिए दोस्तों, इस स्मार्ट मीटर में लाइट है और बारिश भी हो रही है। मतलब ज़ोरदार बारिश हो रही है, लेकिन फिर भी लाइट है। क्योंकि जब से स्मार्ट मीटर लगा है तब से लाइट, कितना भी बारिश आ जाए कहीं से कोई प्रभावित नहीं हो रहा है बिजली। लेकिन इसके पहले अगर थोड़ा सा भी हल्का सा भी आंधी तूफान आ जाए और हल्का सा भी बारिश हो जाए तो मतलब लाइट कट जाता है। लेकिन जब से स्मार्ट मीटर लगा है, देख सकते हैं इतना ज़ोर से बारिश हो रही है 3 दिनों से हथिया नक्षत्र में, लेकिन फिर भी लाइट रह रहा है। देखिए अभी भी लाइट है पूरा, और बारिश हो रहा है झमाझम। क्योंकि जब से सुनने में आ रहा है कि जब से स्मार्ट मीटर लगा है तब से बिजली विभाग वाले एकदम मतलब मुस्तैद हो गए हैं बिजली के लिए। और हमेशा मतलब रात को भी लाइट नहीं कट रहा है, पूरा एकदम हमेशा बिजली रह रहा है। देख लीजिए सामने एकदम बारिश हुआ है, एकदम पानी लगा हुआ है कैसे, और अभी भी बारिश हो ही रहा है, देख लीजिए। और देखिए अभी भी पूरा मीटर चकाचौंध, अभी भी लाइट है।